हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ पतोड़े। गुंडले आप कुछ भी कह सकते हैं। उत्तराखंड में इसे गुंडले नाम से बुलाया जाता है और वैसे हम नॉर्मली इसको पतोड़े नाम से जानते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है खाने में। इसको आप किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं, चाय के साथ, सॉस के साथ, चटनी के साथ। ये तीनों के साथ ही बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं और खाली खाने में तो ये और भी अच्छे होते हैं। तो आप इसको किसी के भी साथ सर्व कीजिए या ऐसे ही खा लीजिए, ये हर तरीके से बहुत अच्छा होता है। तो चलिए इसको अपने घर में ज़रूर बनाइए। तो चलिए शुरू करते हैं पतोड़े या गुंडले बनाना। अरबी के पत्तों के पतोड़ या पतोड़े बनाने के लिए हमें चाहिए अरबी के पत्ते। यहाँ पे मैंने अरबी के छोटे और बड़े पत्ते दोनों ही लिए हैं। आपकी मर्जी है, अब आप किसी से भी बना सकते हैं, बड़े पत्तों से या छोटे पत्तों से। आपको जैसे पत्ते मिले आप वैसे पत्तों से बना लें। इसके अलावा हमें चाहिए बेसन। मैंने यहाँ पे आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा बेसन लिया है। चावल का आटा, यहाँ पे मैंने आधी कटोरी से थोड़ा ज़्यादा लिया है। ये चावल का आटा मैंने घर में ही बनाया था। रात को हमने चावल को भिगो के रख दिया, धो करके अच्छे से। सुबह इसको थोड़ा सा सुखा के मिक्सी में पीस लेना है, तो चावल का आटा तैयार हो जाएगा। इसके अलावा हमें चाहिए हरी मिर्च। यहाँ पे मैंने 3 से 4 हरी मिर्च ली, बिल्कुल बारीक कटी हुई। आप चाहे तो हरी मिर्च का यूज़ ना करके सिर्फ मिर्च पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मिर्च पाउडर लिया है क्योंकि मैंने काफ़ी हरी मिर्ची यहाँ पे यूज़ की है। इसके अलावा आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार। अमचूर पाउडर लिया है मैंने यहाँ पे 1 से 1.5 चम्मच। अमचूर पाउडर अरबी के पत्तों की जब हम पतोड़ बनाते हैं तो इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अरबी के पत्तों में कसैलापन होता है जो हमारे गले में बहुत खिसखिसी करता है। अगर हम इसमें अमचूर पाउडर डालते हैं तो ये बहुत अच्छे बनते हैं और गले में खिसखिसी भी नहीं होती है। इसके अलावा मैंने लिया है आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा गरम मसाला। अरबी के पतोड़ या फिर पतोड़े बनाने के लिए हमें बस इन्हीं सामान की ज़रूरत है। तो चलिए शुरू करते हैं अरबी के पतोड़े बनाना। सबसे पहले हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें बेसन और चावल का आटा डाल देंगे। इनको मिला लेंगे अच्छे से। इनको मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च, धनिया, नमक स्वाद अनुसार, गरम मसाला, बारीक कटी हुई हरी मिर्च और अमचूर पाउडर। आप यहाँ पे अजवाइन भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने अजवाइन यूज़ नहीं किया है। अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। ये लीजिए, मैंने यहाँ पे सब कुछ अच्छे से मिला लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका गाढ़ा सा पेस्ट बना लेंगे, थिक सा, ना ज़्यादा पतला हो और ना ही बहुत ज़्यादा मोटा हो। लीजिए, हमारा पेस्ट बनकर एकदम तैयार है। हमें ऐसा ही पेस्ट एकदम चाहिए, ये ना ही ज़्यादा मोटा ना ही ज़्यादा पतला। पहले एक अरबी का पत्ता अच्छे से बिछा लेंगे साफ सी जगह पे। फिर इसकी जो छोटी सी डंडी है वो मैंने काट ली है, उसको अच्छे से काट लें और इसको अच्छे से किसी भी चीज़ से पिचका दें ताकि ये खड़ा ना रहे। ये देखिए कुछ इस तरह। और फिर हम इसमें जो हमने पेस्ट बना के तैयार किया है वो अच्छे से लगा लेंगे। ऐसे हमें पूरे पत्ते में बेसन को अच्छे से लगा लेना है। अब हम यहाँ पे ऐसे दूसरा पत्ता लगाएंगे। ये देखिए, एक शेप इधर थी और दूसरी शेप इस तरफ है। इसकी भी मैंने डंडी तोड़ ली है और ऐसे हम दूसरा पत्ता इसके ऊपर आधे से लगा लेंगे अच्छे से। अब इसके ऊपर भी हम सारा बेसन लगा लेंगे, पेस्ट। ये लीजिए, यहाँ पे दोनों पत्तों के ऊपर अच्छे से बेसन का पेस्ट लगा लिया है। ये देखिए, एक पत्ता ये रहा पूरा और एक इसके नीचे है। ये लीजिए, अब जो मैंने पूरा बनाया था इसके ऊपर ऐसे और पत्ते रख देंगे हम और इसको अच्छे से चिपका लेंगे। ये देखिए, मैंने जो छोटे पत्ते भी लिए थे मैंने इसके ऊपर यूज़ कर लिए हैं। पहले मैं खाली बड़े पत्तों को बना रही थी और मैंने अब इसके ऊपर छोटे पत्ते भी लगा दिए। ये देखिए, ये नीचे के 2 पत्ते और उनके ऊपर छोटे पत्ते भी कुछ इस तरह लगा दिए। अब हम इसके ऊपर भी बेसन लगा लेंगे अच्छे से। ये लीजिए, मैंने छोटे पत्तों के ऊपर भी अच्छे से बेसन लगा लिया है। ये पूरा एकदम अच्छे से शेप बन गई है इसकी। अब हम इसको रोल कर लेंगे, कुछ इस तरह रोल करते हुए इसके ऊपर फिर बेसन लगाएंगे, फिर रोल करेंगे, फिर बेसन लगाते हुए इसको पूरा फोल्ड कर लेंगे। कुछ इस तरह अच्छे से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए, ये पूरा पत्ता अच्छे से फोल्ड हो गया है। मैं यहाँ पे पतोड़ों को कुकर में बना रही हूँ। आप चाहे तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं
यहाँ पे मैंने छोटे पत्थर लिए जिनको मैंने धो करके कुकर के अंदर रख दिया है और इसके ऊपर से डंडियाँ लगा दी है। अब जब हम इसके ऊपर पूरा पतोड़ा रखेंगे तो इसमें बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और बहुत अच्छा बनता है, इसलिए मैं कुकर का यूज़ कर रही हूँ। और अगर आप कढ़ाई में बनाएंगे तो कढ़ाई में पानी रख के ऊपर छन्नी वाली जो कढ़ाई होती है उसमें आप पतोड़ को रख के ढक सकते हैं, वो तो कढ़ाई में बन जाएगा। मैंने इस पर अच्छे से पतोड़ रख दिया और आप देख सकते हैं कितना सही रखा है। और इसके नीचे हमने सिर्फ 1 कटोरी पानी यूज़ किया मैंने, ज़्यादा पानी भी यूज़ नहीं करना, ये स्टीम करना होता है इसलिए हमें नीचे पानी रखना पड़ेगा और डंडियों से ऊपर ये रखेंगे तो पानी इसको टच नहीं कर पाएगा पतोड़ को। तो चलिए इसको ढक्कन रख के रख देते हैं और इसमें 1 सीटी मरवा दें तो ये अच्छे से बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए सबसे पहले इसमें 1 सीटी मरवा लेते हैं। लीजिए मैंने पतोड़े में 1 सीटी लगवा ली थी और अब आप देख सकते हैं मैंने इसको निकाल लिया है और ये काफ़ी अच्छे से स्टीम हो गया है, देखिए। अब इसको थोड़ी देर ठंडा होने दें, उसके बाद हम इसको काट लेंगे। तो चलिए अब ये ठंडा अच्छे से हो गया है और अब हम इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे, ऐसे ही गोल शेप में। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें काटने हैं, इसको बिल्कुल ऐसे काटते हुए चले जाना है। तो चलिए इन सबको ऐसे ही काट लेते हैं। ये लीजिए मैंने अपने सारे पतोड़े अच्छे से काट लिए हैं और आप देख सकते हैं हमें कुछ इस तरह काटने हैं। ये बहुत ज़्यादा मोटे भी ना हो और बहुत ज़्यादा पतले भी ना हो। पतले होंगे तो जल्दी टूट जाएंगे और मोटे होंगे तो ये अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएंगे। हमें इन्हें फ्राई करना है हल्का सा, पूरे तेल में नहीं, बस हल्का सा हमें से फ्राई करना है। ये देखिए काफ़ी अच्छे बन जाते हैं। जब ये ठंडे हो इनको तभी काटें, उससे बहुत अच्छे से कट जाते हैं। अगर ये गरम गरम काटेंगे तो ये प्रॉपरली नहीं कट पाते हैं, इस बात का ध्यान रखें। तो चलिए अब इनको फ्राई करने के लिए हम तेल गरम करने रख देते हैं। ये लीजिए मैंने यहाँ पे तेल गरम करने रख दिया और तेल थोड़ा ज़्यादा इसमें लगता है, तो इस बात का ध्यान रखें। और इसको हम पतोड़े कहते हैं, वैसे उत्तराखंड में इसको गुंडले भी कहा जाता है, गुंडले, लेकिन पतोड़े हम नॉर्मली यूज़ करते हैं, बोलते हैं, तो इसलिए मैं आपको पतोड़े बोल रही हूँ। लीजिए तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो गया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ जखिया। मैंने बताया था ये उत्तराखंड में होता है। ये मैं 1 से 1.5 चम्मच डाल रही हूँ क्योंकि ये जखिया पतोड़ों में बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अब डाल देंगे हम इसमें अपने पतोड़ी और गुंडले, सभी डाल देंगे अच्छे से। मैंने हाई फ्लेम में तेल गरम किया था, फिर मैंने फ्लेम लो कर दी है। इसको अच्छे से जख्या और तेल के साथ मिला लेंगे गुंडलों को और पतोड़ों को, और हमें इसे फ्राई करना है। तो हमें इसको बिल्कुल लो फ्लेम में ही फ्राई करना है और देर तक फ्राई करना है, इससे बहुत ज़्यादा क्रंची हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा स्वाद आता है इसमें। तो चलिए इसमें थोड़े मसाले डाल लेते हैं। नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च अपने अकॉर्डिंग डालें, हमने हरी मिर्च भी काटी थी इसमें, थोड़ी सी हल्दी, ज़्यादा नहीं, अच्छे से मिला लेंगे। प्यार से मिलाएं कि गुंडले टूटे ना। इसको बीच बीच में चलाएं और इसको कम से कम 10 से 15 मिनट तक हमें ऐसे ही धीरे धीरे फ्राई करना है। वैसे इनके टूटे हुए पार्ट्स भी बहुत अच्छे होते हैं, पर आप कोशिश करें कि आप आराम से करें और ये टूटे ना, ये बहुत इजीली टूट जाते हैं क्योंकि। तो इसको 15 मिनट तक ऐसे ही कम आंच में लो फ्लेम में पकाएं। ये गैस बंद कर दिया मैंने, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा फ्राई हो गया। देखिए काफ़ी ब्राउन ब्राउन हो गया, ये एकदम क्रंची हो गए हैं और ये देखिए काफ़ी अच्छे बन गए हैं ये। तो हमें ऐसे ही बनाने हैं। तो चलिए इनको गर्मा गर्म सर्व करने के लिए निकाल लेते हैं। वैसे इसे ज़्यादा गर्म नहीं खाना चाहिए, थोड़ा ठंडा करके ही खाएं। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं। ये लीजिए हमारे पतोड़े और गुंडले सर्व करने के लिए एकदम तैयार हैं। आशा करती हूँ आप लोगों को मेरे द्वारा बनाई गई ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसको अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, सच में बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। थैंक यू।